वेलकम टू सूरज टेक्नोलॉजी। मेरे पास रेडमी 5A फ़ोन आया है जिसमें रिंगर की प्रॉब्लम है। और इसमें आया था पहले माइक बनाने के लिए, और ये दुकानदार भाई ने इसकी ऐसी चेंज किया और इसमें स्पीकर भी नहीं काम कर रहा है। और ये मेरे पास भेजे हैं। देखिए मैं इसको स्टेप बाय स्टेप कैसे चेक कर रहा हूँ, वीडियो पे बने रहिए। सबसे पहले मैं इसकी हॉट टेस्टिंग करूँगा। सबका काम करने का तरीका अलग अलग होता है। ये हमारी ऑडियो आईसी है जिसमें एयर स्पीकर, माइक और रिंगर काम करेगा। देखिए यहाँ पे अभी मैं इसमें प्ले किया हूँ, यहाँ पे 2 पॉइंट समथिंग वोल्टेज आना चाहिए दोनों कंपोनेंट पे। दोनों जो कॉइल की तरह लगे रहते हैं, ये फ्यूज भी के समान होता है, स्पीकर में लगा होता है। और यहाँ पे जो देखिए हम लोग का आईसी में इनपुट होगा, वोल्टेज जो आ रहा है। और इसका एक बार हम लोग आईसी को निकाल के इसके पैड का जीआर वैल्यू लेंगे। मेरे एसएमडी का टेम्परेचर है 340। और देखिए मैंने ऐसे निकाल लिया। इसको मैं थोड़ा क्लीन कर लूँगा। उसके बाद इसकी पैड की वैल्यू लूँगा, जो पैड वैल्यू होगा। क्योंकि मैं डायरेक्ट आईसी चेंज कर दूँगा तो वो एक तुक्का का बात रहेगा। हुआ तो हुआ, पर मेरे को ये चेक करना है कि मेरी कोई लाइन तो मिस नहीं है, कि मेरी आईसी ख़राब है। पहले मेरे को कंफर्म होना है। थोड़ा समय लगे तो क्या करूँ, मैं पूरा क्लियर कर लूँगा। उसके बाद इसमें आईसी मैं चेंज करूँगा। देखिए मैंने इसको पूरा डिसल्यूमिक से क्लीन कर दिया है। उसके बाद इसके बाद देखिए मैं जीआर वैल्यू लूँगा और थोड़ा वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड किया हूँ, क्योंकि लंबा वीडियो कोई देखता नहीं है। और मैं डीपली समझाने की, देखिए ये हम लोग का जीआर वैल्यू, अरे ये माइक सेक्शन का है। और जो मेरा आउटपुट इनपुट वोल्टेज होगा वो मैंने सब चीज़ चेक कर लिया। और एक और आसान तरीका, देखिए स्पीकर वाला आप जैक लगा के और चेक कर लीजिए। यहाँ पे स्पीकर आपका परफेक्ट लगा हुआ है, यहाँ तक लाइनिंग ओके है और यहाँ से यहाँ तक लाइन ओके है, मैंने चेक कर लिया। अब मैं स्क्रैप बोर्ड में से एक आईसी निकाल के ऑडियो वाला और रिपोल करके इसमें लगाने। देखिए मैं आईसी निकाल चुका हूँ एक स्क्रैप बोर्ड में से, और इसको थोड़ा क्लीन कर दे रहा हूँ। और क्लीन करने के बाद मैं इसको रिवोल्व करूँगा। उसके बाद मैं उसमें फिटिंग करूँगा। उसके बाद देखेंगे हम लोग की आईसी काम कर रही है कि नहीं कर रही है। और अब वीडियो पर बने रहिए। अब कोई सी भी छोटी आईसी हो, यूनिवर्सल इंस्टेंसिल में रिवोल्व आप आसानी से कर सकते हैं। सीपीयू को भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं कर सकते हैं, पर सीपीयू का स्टेंसिल है तो बेटर है। देखिए मेरी आईसी क्लीन हो चुकी है और मैं इसको अब फिटिंग करूँगा। उसके बाद देखिए वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आपके लिए ऐसे ऐसे वीडियो हम लाता रहूँगा।
ऐसी मेरी लग चुकी है। चलिए अब चेक करेंगे। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।